तो आज मिट्टू एक न्यू फ्रूट्स खा रहा है जिसको कहते हैं बेरी। ये कौन सी बेरी होती है मुझे नहीं पता। इसको हम लोग फालसे भी बोलते हैं, है ना। तो मिट्टू खा रहा है ये पहली बार। देखते हैं मिट्टू का रिएक्शन क्या होता है। तो इसमें सीड्स हैं तो मिट्टू को ज़रूर पसंद आएंगे ये। मिट्टू सीड्स वाली चीज़ तो बहुत ज़्यादा खाता है ना मिट्टू? खाता है ना? आई लव यू। तो अभी ये बातें नहीं करेगा, अभी ये खा रहा है। देखते हैं इसके क्या रिएक्शन होते हैं खाने के बाद। तो इसको पसंद तो आ रहा है, थोड़ी देर बाद ही हमें पता चलेगा इसको कैसा लगता है ना बेटा?